नमस्कार, मैं हूं आपका हेयरिंग स्पेशलिस्ट और ऑडियोलॉजिस्ट श्री नंदकिशोर सालवी और आप देख रहे हैं ऑडिवा हेयरिंग कंसेप्ट। आज हम करने जा रहे हैं आपके कानों की उम्र का टेस्ट। अगले 30 सेकंड में आप अलग अलग फ्रीक्वेंसी के साउंड सुनेंगे जो आपकी सुनने की क्षमता यानी एज बताएंगे। ध्यान से सुनिए, अगर आप सभी साउंड सुन लेते तो आपके कान अब भी जवान है, लेकिन अगर कुछ फ्रीक्वेंसीज आप मिस कर जाते हो तो आपको हल्की सुनने की कमी हो सकती है, यानी कि हेयरिंग लॉस हो सकता है। तैयार रहें, अब मैं साउंड चलाने जा रहा हूं। ध्यान से सुनिए और कमेंट में बताइए कि आप आखिरी कौन सा साउंड सुन पा रहे हैं। स्टार्ट।